हेलो दोस्तों, मैं मोहम्मद रिजवान फार्मासिस्ट। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ब्रोजीडेक्स सिरप के बारे में और जानेंगे कि ये किस तरह की मेडिसिन, कम्युनिकेशन क्या है और इसका यूज़ किस तरह की खांसी के लिए किया जाता है। और इसके साथ साथ हम बात करेंगे इस सिरप के डोज के बारे में और इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में भी इस वीडियो में हम बात करने वाले। इस सिरप को लेते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, तो आज की वीडियो को करते हैं स्टार्ट और जानते हैं ब्रोजीडेक्स सिरप के बारे में। तो ब्रोजीडेक्स सिरप एक एक्सपर्टोटेंट सिरप होता है। तो दोस्तों, जब भी आप खांसी का कोई भी सिरप लेते समय एक बात का विशेष ध्यान रखें कि जो भी एक्सपर्टोटेंट वाली मेडिसिन होती हैं, इनका इस्तेमाल गीली खांसी या बलगम वाली खांसी के लिए यूज किया जाता है। अब बात करते हैं इस सिरप के कंपोजिशन की। लिनसल्फेट 1.225 mg तथा ब्रोमहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड 4 mg और गुआइफेंसिन 50 mg तथा मेथोल 2.5 mg होता है, जो कि बहुत अच्छा कंपोजिशन है कफ वाली खांसी को ठीक करने के लिए। तो इस सिरप के कंपोजिशन को और अधिक डिटेल से जानते हैं। तो इस सिरप में जो टर्बुटालिन सल्फेट का इस्तेमाल किया गया है, ये एक तरह का ब्रोंकोडायलेटर है जो फेफड़ों की आसपास की मांसपेशियों को आराम देता है और उसकी जकड़न को खोलता है, जिससे कि हमें सांस लेने में आसानी होती है। अब बात करते हैं दूसरी मेडिसिन के बारे में। तो ब्रोमहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड एक तरह का न्यूक्लियोलाइटिक एजेंट है जो हमारे गले में या फेफड़ों पर जमी बलगम को ढीला करने का काम करता है। अब बात करते हैं गुआइफेंसिन की। तो इसका काम फेफड़ों से बलगम को बाहर निकालना तथा गले को साफ करने का काम करता है। अब बात करते हैं इस सिरप के डोज के बारे में कि किस उम्र के व्यक्ति को इस सिरप की डोज कितनी लेनी चाहिए। 6 से 8 ईयर के बच्चों को दिन में 3 बार 2.5 ml दे सकते हैं तथा 8 से 12 साल के बच्चों के लिए 4 ml दिन में 3 बार, या एडल्ट में इस सिरप को 5 ml से 10 ml दिन में 3 बार दे सकते हैं, या वेट मैनेजमेंट के हिसाब से भी इस सिरप की डोज को दे सकते हैं। बात करते हैं साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि अचानक हार्ट रेट का बढ़ जाना, सिर में हल्का या तेज़ दर्द होना, चक्कर आना, कमज़ोरी महसूस होना, पेट में दर्द होना, ज़्यादा पसीना आना, कपकपी आना, डायरिया आदि हो सकता है। अगर इस तरह के साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलते हैं तो तुरंत अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें।